ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਵਚਨ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਲਈ ਮੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਪਾਇਆ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ RPC ਚਰਚ ਰਿਵਾਈਵਲ ਪੰਜਾਬੀ ਚਰਚ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਨਾ ਜਾਣੋ, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੇਖੋ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਦੁਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀ ਸੀ ਤਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਦਿਖਾਇਆ ਕਿ ਰਿਵਾਈਵਲ ਪੰਜਾਬੀ ਚਰਚ ਦੇ ਸੇਵਕ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੰਨੀਆਂ ਸੇਵਾਦਾਰ ਨੇ ਉਹ ਕੌਣ ਨੇ? ਔਰਤਾਂ। ਆਮੀਨ। ਯਸੂ ਮਸੀਹ ਜੀ ਨੇ ਔਰਤ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਦਿੱਤੀ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਦਿੱਤੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਉਰੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀਆਂ ਸੇਵਾਦਾਰ ਬੈਠੀਆਂ, ਯਸੂ ਮਸੀਹ ਜੀ ਦੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਯੋਜਨਾਵਾਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਯਕੀਨ ਹੈ ਨਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ? ਅਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਚਨ ਦਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਟਾਈਟਲ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵਚਨ ਦਾ ਟਾਈਟਲ ਮੈਨੂੰ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਲਈ ਬੋਲਿਆ ਸੀ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹ ਫੋਨ ਦੇ ਸਕਰੀਨ ਉੱਤੇ ਹੈ ਇੱਕ ਸਾਲ ਤੋਂ। ਔਰ ਉਹਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਵਚਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਟਾਈਟਲ ਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅਰਾਈਜ਼ ਸ਼ਾਈਨ ਯੋਰ ਲਾਈਟ ਹੈਜ਼ ਕਮ, ਉੱਠ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਵਾਨ ਹੋ। ਔਰ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਚਾਨਣ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੈ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਯਸੂ ਮਸੀਹ ਜੀ ਇਹੀ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਦਾ ਫੇਥ ਹੈ ਮੇਰੇ 'ਤੇ, ਹੈ ਫੇਥ ਮੇਰੇ 'ਤੇ। ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਕਹਿੰਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੂੰ ਫੇਥ ਹੈ ਪਰ ਤੂੰ ਉੱਠ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਵਾਨ ਹੋ, ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਤੇਜ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਹੈ, ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਹੈ, ਇੱਕ ਇੱਕ 'ਤੇ ਹੈ। ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹੂੰਗੀ, ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਬਾਏ ਫੇਥ ਬੋਲਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵੈਲਿਊਏਬਲ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਰੇਅਰ ਹਾਂ, ਰੇਅਰ ਹਾਂ ਮੈਂ। ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਵਰਗੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਖਾਸ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ, ਵੈਲਿਊਏਬਲ ਹਾਂ ਆਪਾਂ। ਅਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਮਸੀਹੀ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ, ਪਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸ ਹੱਕ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੋ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਉਸ ਤਾਕਤ ਨੂੰ ਅੱਜ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਲਚਲ ਕੀਤੀ। ਉੱਠ ਉੱਠ, ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜੋ ਤੂੰ ਨਿਕਲ ਰਹੀ ਆ, ਉੱਠ, ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਤਾਕਤ ਹੈ ਤੂੰ ਉਸ ਨੂੰ ਜਾਣਦੀ ਨਹੀਂ। ਤੂੰ ਆਖਦੀ ਆ ਜਾਣਦੀ ਹੈ ਪਰ ਤੂੰ ਜਾਣਦੀ ਨਹੀਂ। ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੂੰ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਕਿ RPC ਚਰਚ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨੇ, ਉੱਠੋ, ਜਿਹੜੀ ਤਾਕਤ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੈ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਪਛਾਣੀਏ ਕਿ ਜੋ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਤਾਕਤ ਹੈ, ਯਸੂ ਨਾਸਰੀ ਦਾ ਆਤਮਾ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਮੈਂ ਅਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ, ਔਰਤ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਆਪਣੇ ਸਵਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਕਿਉਂ? ਤਾਂ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਜੋ ਮਕਸਦ ਹੈ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਲਈ, ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਉਸਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਫਲੂਐਂਸ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ, ਚੇਂਜ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ। ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਫੇਥ ਕਰ ਦਿਓ ਪਰ ਫੇਥ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਐਕਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ। ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਉਹ ਐਕਸ਼ਨ ਭਾਲਦਾ ਸਾਡੇ ਉੱਤੋਂ ਬਾਏ ਫੇਥ। ਆਪਾਂ ਬੋਲਦੀ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਯਸੂ ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਕਰਦੀਆਂ ਵੀ ਹਾਂ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਤਾਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਆਪਾਂ ਨੂੰ, ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਉੱਠੀਏ, ਜਾਗੀਏ, ਅਤੇ ਥਾਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਵਿਟਨੈਸ ਦੇਈਏ। ਇਹ ਮੈਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੋਚ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਕਿਹੜਾ ਵਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਔਰਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਇਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇ ਦਿਉ। ਦੋ ਤਿੰਨ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਸੋਚ ਰਹੀ ਸੀ, ਇੱਕ ਦੋ। ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਤੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਜਾਣ ਕਰਾਇਆ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਦੀ
परमेश्वर ने काम किया उही रब साढ़े ना उही रब साढ़े विचकार वड्डे वड्डे काम करना चाहता है। पर गल कि असी अपने आप नूं सरेंडर नहीं किया कि काम उदों ही होंगे ने जो आप पूरी तरह अपने आप नूं खाली करते हैं सरेंडर करते हैं। परमेश्वर ने मैनू यही कहा अजे बहुत थावां हैगियां ने जिथे तू सरेंडर नहीं किया जिन्नी देर तक सरेंडर हुंदा नहीं उन्नी देर तक वो काम जिस वास्ते परमेश्वर ने सानू चुनिया ठहराया ते अपनी महिमा दे लई इस्तेमाल करना चाहते ने वो उन्नी देर तक नहीं होणगे जिन्नी देर तक असी पूरी तरह सरेंडर नहीं। परमेश्वर ने जिन्हें हुण आपां छेती जिणे आपां ज़्यादा टाइम अपने कोल 15 मिनट ने कि परमेश्वर ने आपां नूं सारां नूं चाहे तुसीं उरे स्टूडेंट हो चाहे तुसीं बिजनेसमैन हो वूमेन हो चाहे तुसीं होममेकर परमेश्वर ने सारां नूं कुछ ऐदां ही सोचना कि आपां कोई पास्टर लई चुने गए हैं किसी होर चीज़ तो सारयां दे उत्ते वक्री वक्री कॉलिंग है। हो सकदा तुसीं अपनी जॉब दे लई हो तुसीं अपने होममेकर हो तुसीं स्टूडेंट हो परमेश्वर ने तुहाडी सारी जिंदगियां उत्ते परमेश्वर का बहुत वड्डा ख्याल है। पर आपां इस मकसद नूं आपां ये देखना कि जो परमेश्वर ने सानू चुनिया जदों असीं उहदी आज्ञाकारी च चलदे हां अपने आप नूं पाक रखदे हां कि परमेश्वर कहिंदा आई हैव कॉल यू टू मेक ए डिफरेंस इन द वर्ल्ड हाउ वी कैन मेक ए डिफरेंस। जिहड़ियां आपणियां पहला औरतां सीगियां पहला आपां शुरू करदे हां ओल्ड टेस्टमेंट दे विच जिहड़ी मोसेस दी भैण हुंदी सीगी मरियम ने किवें डिफरेंस कीता वखरा उन्हां टाइम विच जदों उह लाल समुंदर दे विचों दी पार हो गए जदों परमात्मा ने उन्हां सारयां नूं अपनी शक्ति दिखाई कि लाल समुंदर दो हिस्सों में हो गया तो मूसा इजराइलिया नूं लै के गया तो जदों इजराइलिया ने सारा कुछ रब की ताकत नूं देखिया तो मरियम ने की किया अपने बोलना नाल अपने होंठां नाल वर्शिप दे नाल उस नूं महिमा दी। आमीन। तो उस तो बाद आपां देखदे हां कि जिहड़ी रूथ सी आपां नूं सारयां ने आपां नूं रूथ नूं आपां जाणदे हां रूथ एक आम घर की जिहड़ी अपने जेंटाइल दे विचों सी ते उहने की किया नाओमी जो उसदी सस दी वो इन्नी आज्ञाकारी सी उसकी लॉयल्टी कारण फेथफुलनेस कारण उन्हें की किया उन्हें आख्या कि अपनी सस नूं कहा कि मैं उत्थे ही जाऊँगी जिथे तू जाएंगी जेडे तेरे लोग होंगे वो मेरे लोग होंगे जो तेरा रब होगा वो मेरा रब होगा। वो की सी सरेंडर सरेंडर सी फेथफुल सी लॉयल सी ते उहनूं परमेश्वर ने इस्तेमाल किया ताकि परमेश्वर ने जिहड़े प्रभु यसू मसीह जी की जिहड़ी वंशावली है वह उत्थों शुरू भी एक अपने वर्गी ही औरत सी पर उहने वो लॉयल सी फेथफुल सी प्यार दे नाल उहने ओबीडियंस सी अपने मदर इन लॉ ते उहने अपनी जिंदगी दे विच फर्क की लैके आई कि उन्हें जिदे विचों असी अज यसु मसीह के नाम में जाड़ा यसु मसीह जी जेड़े रिडीमर ने वो रूथ तो आए रूथ की वंशावली चो आए। मैं तो उस तो बाद आप देखने डिबोरा आपां नूं जान दिओ जिहड़ी डिबोरा हुंदी सीगी वो वॉरियर सीगी वो प्रॉफिट सी वो जज भी सीगी ते वो जज किवें सीगी वो क्योंकि परमेश्वर की हजूरी नाल अपने आप नूं भर के रखदी सी ते जिन्ने इजराइल दे लोकी जिहड़े हुंदे सी जदों कोई अपनी जिंदगी दे विच कोई वॉर दे विच जाणा हुंदा कोई फैसला लैण लई जाणा हुंदा वी असीं की करिए डिसीजन मेक करन लई जाणा हुंदा तां उह डिबोरा कोल जांदे सी। क्यों जांदे सी? डिबोरा क्योंकि रब दे नाल प्यार करदी सी रब दे नाल लॉयल सी रब दे वचना उत्ते यकीन करदी सी उह रब दी आवाज़ नूं सुणदी सी। वह क्यों सुन सकी? क्योंकि उन्हें अपने आप को सरेंडर किया अपनी जिंदगी वो एक वाइफ भी सी वो एक होममेकर भी सी वो जज भी सी और राइटर भी सी। जे आप अज आप आखते हैं कि असी ये काम नहीं कर सकते असी तो एक वाइफ हाँ असी तो एक स्टूडेंट हाँ मैं तो जॉब पर जानी
नहीं, जिथे जिथे थानू ठहराया, जिहड़ी जिहड़ी थां ते थानू ठहराया, आपां नू परमेश्वर ओ थां ते ही लै के गए ने ताकि असीं उत्थे विटनेस होईए कि इस दे यसु मसीह दे नाम आमेन हालेलुया। सो ओदे विच हुण आपां देखदे आं कि फिर आपां दे कोल आउंदे कि क्वीन एस्टर नू आपां जाणदे हां परमेश्वर ने उन्हों चुनिया सी एक राणी दे रूप विच। तो तुसीं इह देखो कि जदों राणी बन गई तां ओह कह सकदी सी कि हुण तां मैनूं रब दी लोड़ नहीं, पर जदों उस दे लाइफ दे विच उस दे लोकां दे उत्ते तकलीफ आई तां परमेश्वर दी ओह क्योंकि ओह परमेश्वर नूं शुरू तों छोटी हुंदी तों प्यार करदी सी, परमेश्वर दी उसनूं पता सी कि जिहड़ी मेरी लोकां दे उत्ते ਇਹ ਮੁਸੀਬਤ ਆਈ ਹੈ ਇਸਦਾ ਹੱਲ ਉਹਦੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਫਾਸਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀਏ। ਜੇ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇਹੀ ਜਿਹੀ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸਦਾ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਤ ਹਾਂ। ਉਸਦਾ ਹੱਲ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਹੱਲ ਹੈ। ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਦੇ। ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਆਪਾਂ ਟਰਾਈ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਜੇ ਐਸਤਰ ਆਉਂਦੀ ਤਾਂ ਉਹ ਆਖ ਸਕਦੀ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕੁਈਨ ਹਾਂ, ਪਰ ਉਹਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਛੱਡ ਕੇ ਉਹ ਫਾਸਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਈ, ਉਹ ਦੁਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਈ, ਤਾਂ ਰੱਬ ਨੇ ਉਹਦੀ ਦੁਆ ਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰਿਹਾ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਉਸਦੇ ਫੇਥ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ, ਉਸਦੀ ਹਿੰਮਤ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਉੱਤੇ ਬਰਕਤ ਕਰਨੀ ਅਤੇ ਰਾਜੇ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਆ ਪਾਈ। ਮੈਂ ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਇਸਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਔਰਤਾਂ ਬਾਰੇ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਔਰਤ ਦੁਰਕਾਰੀ ਹੋਈ ਸੀ ਜਦੋਂ ਯਸੂ ਮਸੀਹ ਜੀ ਖਾਣੇ ਲਈ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਘਰ ਫਰੀਸੀ ਦੇ ਘਰ ਬੈਠੇ ਸੀ, ਉਹ ਔਰਤ ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਜਣਿਆਂ ਨੇ ਦੁਰਕਾਰਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਹ ਉੱਥੇ ਆਈ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਉਹਦੇ ਪਾਪਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਉਹਦਾ ਪਿਆਰ ਕਿੰਨਾ ਹੋਊਗਾ ਜੇ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਸੱਚੀ ਸੋਚ ਕੇ ਦੇਖੀਏ, ਜੇ ਯਸੂ ਮਸੀਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬੈਠੇ ਹੋਣ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਰੋ ਕੇ ਆਪਣੇ ਹੰਝੂਆਂ ਨਾਲ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਨੂੰ ਧੋਤਾ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਬਾਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਕੀ ਸੀ? ਇਹ ਪਿਆਰ ਸੀ। ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਉਸਦਾ ਸੈਲਫਲੈਸ ਐਕਟ ਸੀ ਵੀ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ, ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਲੋਕ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨੇ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਯਸੂ ਮਸੀਹ ਨੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣੀ ਦਇਆ ਕੀਤੀ, ਉਹਦੇ ਪਾਪ ਮਾਫ਼ ਹੋਏ, ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਿਆ। ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਚੋਂ ਬਹੁਤ ਗੱਲਾਂ 'ਚੋਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ, ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਡੁੱਬੇ ਹੋਏ ਸੀ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕੱਢਿਆ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕਿਹਾ ਇੱਕ ਔਰਤ ਨੂੰ ਚੁਣਿਆ ਕਿ ਆਪਣੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਲਈ, ਆਪਣੀ ਮਹਿਮਾ ਦੇ ਲਈ, ਉਹਦੇ ਕਿੰਗਡਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਉਹ ਸਿਰਫ ਚਰਚ ਵਿੱਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਵੀ ਹੈ। ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਮਾਂ ਹੋ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਮਦਰ ਹਾਂ, ਮੇਰਾ ਮੈਂ ਕਿਹਨੂੰ ਜਾਣਦੀ ਹਾਂ, ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਸੱਚੀ ਉਹਦੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਭਿੱਜਿਆ ਹੋਊਗਾ, ਪਿਆਰ ਅਨਕੰਡੀਸ਼ਨਲ ਲਵ ਉਸਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਜਿੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਆਂਟੀ ਜੀ ਨੇ ਉਹ ਗੀਤ ਗਾਇਆ, ਉਹੀ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢੇ ਗਏ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵੱਲ ਝਾਤੀ ਮਾਰੋ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਵੱਲ ਮਾਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਦੁੱਖਾਂ 'ਚੋਂ ਸਾਨੂੰ ਕੱਢਿਆ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੱਢਦਾ, ਹਾਲੇਲੂਯਾ, ਕੋਈ ਕੱਢ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਸਾਡੇ ਮਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਈ ਆ, ਉਹ ਸ਼ਾਂਤੀ ਕੋਈ ਪਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ, ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਉਹ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਚਰਚ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਦੋ ਵਰਸ਼ਿਪ ਗੀਤ ਸੁਣਨੇ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਹਰ ਪਲ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਜਾਂਚਦਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਇੱਕ ਪਲ ਦੀ ਖਬਰ ਰੱਖਦਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜੀਵਨ ਉਹ ਹੈ ਜੋ ਸਾਡੀਆਂ ਜੀਵਨ 'ਚ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਚੋਂ ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਗਏ ਹਾਂ, ਇਹ ਵੀ ਆਮ ਔਰਤਾਂ ਸੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿੱਦਾਂ ਸਿਸਟਰ ਹੂਜ਼ੀ ਨੇ ਉਦੋਂ ਵਚਨ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਪੇ ਦਾ ਪ੍ਰਾਈਸ, ਪ੍ਰਾਈਸ ਪੇ ਕੀਤੇ ਬਿਨਾਂ
परमेश्वर दे काम साडी जिंदगी च नहीं होने। डेडिकेशन चाहिए। जिन्या ये औरतां सी ये कोई जरा आपां नूं बाइबल नूं रीड करदे आं भाई इक जस्ट आपां नूं देखदे आं पर इहदी डुंगाई विच देखो दिबोरा सीगी। दिबोरा की तुसीं सोचो कि एक इजराइल दे उहदे कि उहदे कोल लोकी जांदे सी सलाह लैण, हाजे भी जांदे सी, वॉरियर्स जांदे सी भी की करना है। उहदे विच जो उहदे विच बल सीगा, शक्ति सी, हरेज सी, वो इत्थों आया सी, वो उस परमेश्वर से आया। वो ता ही मिलूगा जे आप सच्चे मनो परमेश्वर दे नाल अपने आप को दवांगे अपने आप। पर साडे विच ही बहुत कमियां ने। मेरे विच तां परमेश्वर ने मैनूं बहुत दिखा दी। मैं प्रॉमिस किया प्रभु मेरी तू मदद कर। पर मैं वादा कर दी जिस कॉलिंग लई तू मैनूं खड़ा किया प्रभु जी मैं हाजिर हाँ। मैं नहीं देखती की है की नहीं, प्रभु जी मैं हाजिर हाँ। अज एक परमेश्वर तुम ये ना सोचो मैं नहीं कर सकता, मैं भी इदा ही बोल सकती मैं नहीं कर सकती, पर नहीं, जिस परमेश्वर ने अपनी जान दिती है मेरे लिए मैं उस दे लिए कर सकती हाँ। मैं नहीं कर सकती, वो जो अंदर बैठा अपने पवित्र आत्मा। पर यही वो कहता कि बच्ची तू डरना, मैं तेरे नाल, पर मैनू तेरा सहयोग की लोड़ है। आप अपना पाठ नहीं देंगे, आप कहने परमेश्वर तू ही कर दो। परमेश्वर कदे नहीं है पाठ करेगा, उन्हें अपना पाठ पाना पैना। आप किसी को आख देंगे तुम साढ़े लिए दुआ कर दो, हाँ दुआ काम करूगी, पर साड़ी एक एक जिंदगी का, एक एक बच्चे का, एक एक जिंदगी का परमेश्वर ने वक्रा वक्रा प्लैन रखे। वो प्लैन लई असी किसी वाल देख नहीं सकते कि वह बंदा किवें हो रहा, असी अपने ते काम करना, असी अपने ते झाती मारनी है। प्रभु तू दिखा कि मेरी जिंदगी दे विच की प्लैन है। परमेश्वर जिहड़ा मेरी जिंदगी च प्लैन है प्रभु मेरी मदद कर कि मैं उहदे विच अगे वध सकां। परमेश्वर मेरी मदद कर कि मेरियां किहड़ियां वीकनेसिस है ताकि मैं इन्हां ते काम कर सकां। प्रभु जी जिहड़ियां परमेश्वर तेरियां बच्चियां सी उह भी मेरे वर्गियां सी, प्रभु जी मेरे मन च भी तू अपने लिए वह प्यार लैके आ, वो जज्बा लैके आ, वो सेवा की भावना लैके आ, जिदे नाल मैं रूहां नूं छू सकां, मैं जिंदगियां नूं छू सकां, मैं वो फर्क लैके आ सकां, टू मेक ए डिफरेंस इन द लाइफ। परमेश्वर मेरी मदद कर। असी आम नहीं हैगियां, पहला सी, पर परमेश्वर ने सानू चुन लिया, हुण असी खास हाँ, असी यसू मसीह की बच्चियां, जिउंदे रब दियां बच्चियां। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। जिहड़ी मरियम मगदलीनी सी, तुसीं इह देखो कि वह किन्ना प्यार करदी सी प्रभु नूं, वह जिथे जिथे जांदे सी, क्योंकि परमेश्वर ने उसकी जिंदगी च किन्ने काम किए सी, वह भद्रूहां नाल जकड़ी हुई सी, परमेश्वर ने उन्हें रिहा किया। तो परमेश्वर ने भी सब तो पहला दर्शन सिर्फ मरियम मगदलीनी नूं दित्ते। क्यों दिते? क्योंकि वह डेडिकेटेड सी परमेश्वर। हालेलुया, डेडिकेशन सी उसकी परमेश्वर। आमीन, मैं वह प्यार सी परमेश्वर। तो परमेश्वर ने जो आप जो परमेश्वर आए तो परमेश्वर उस टाइम जो तीन दिन बाद जी उठे तो उन्होंने मरियम मगदलीनी अपने दर्शन दिते थे, क्या गो एंड टैल द ब्रदर्स। परमेश्वर भी आपां नूं यही कह रहा कि तुसी जान दियो मैं जिंदा, गो एंड टैल द वर्ल्ड कि परमेश्वर बारे दसीए, परमेश्वर बारे दसीए कि परमेश्वर ने साडी जिंदगी च की काम किया। असी बैठन लई नहीं आईयां उरे, असी सिर्फ उरे काम लई नहीं आईयां, परमेश्वर ने साडी जिंदगी च काम अपनी महिमा दे लई सानू परमेश्वर ने दित्ता। जे तुसी कहने हो कि मैं नहीं कर सकदी, जिदा एग्जाम्पल मैं अपनी ही दऊंगी, तुहानू पता है परमेश्वर, मैं कहनी हाँ मैं आ इत्थे अज आके बोल रही हाँ, परमेश्वर की कृपा दया ना मेरे च साहस नहीं सी, परमेश्वर ने शर्मिंदगियां नूं दूर किया। जिहड़ी सामरी औरत सी, परमेश्वर उन्हां टाइम दे विच सामरियां नाल कोई गल नहीं सी करदा हुंदा, मैं ते परमेश्वर ने पता सीगा भी जिहड़ी ये औरत है सामरी औरत भी इहदी जिंदगी विच शर्मिंदगी आ। परमेश्वर ने उस सामरी औरत दे उत्ते ही जाहिर किया कि मैं जिउंदे रब दा पुत्तर हां। ते परमेश्वर तुसी की सोचा कि जदों उहदा इनकाउंटर होया जीसस क्राइस्ट नाल,
परमेश्वर यसु मसीह जी दे नाल उह छानणों दे उत्ते उतरिया ते उहने जा के सारिआं नूं दस्सिआ, आओ मैं देख लिआ है परमेश्वर दे पुत्तर, आओ उसने मैनू चुन लिया ते मेरी शर्मिंदगी नूं दूर कीता। पर उह छुप नहीं रही, उहने थां थां ते जाके दस्सिआ, पिंड विच रौला पाता उहने कि आपां आया नहीं पाया, आपां अपनी फैसली लैके बैठे हाँ जां आपां दसदा, परमेश्वर साडे तों बहुत उम्मीद रखदा, छोटियां उम्मीदां नहीं बड़ियां रखदा। हुण इन्हां औरतां तों असीं की सीखदे हाँ कि उहनां ने जदों परमेश्वर दा चानण उहनां ते चमकिया तां उहनां ने परमेश्वर दे लई एक्शन लिता, परमेश्वर दे लिए एक्शन लिता, परमेश्वर दे कम्मां लिए एक्शन लिता। वो बैठिया नहीं, बैठन नाल नहीं काम होना, फिर तो असीं जित्थों आए थे असीं उत्थे बैठे। मैं बहुत लोड़ है मेहनत करन दी, बहुत लोड़ है परमेश्वर दी। जिदा कल आंटी जी दस रहे सी कि ओरे नेड़े तो आओ, अजे तो बहुत दूर दी, जो आप सोचते परमेश्वर ने ना तुसीं मेरे नेड़े तो आओ, आप तो जाते ही नहीं नेड़े, आपां तां जांदे ही नहीं नेड़े। आपां जिहड़े हैलम दे विच रहिंदे आ ना, आपां बाहरले ही रहिंदे आ, अंदर तक नहीं आपां गए। अंदर जदों जावांगे परमेश्वर की गहरी हजूरी च परमेश्वर सानू लैके जांदा। ये जिन्नियां औरतां सी इह सारियां परमेश्वर की गहरी हजूरी च गईआं सी, तां ही इहनां दी जिंदगी च वड्डे वड्डे कम्म। परमेश्वर साडे तों इही मंग करदे, जे तुसीं किसी जॉब ते जाणे हो, तुसीं स्कूल च जाणे हो, एक एक नूं पता होना चाहीदा कि तुसी प्रभु यसु मसीह दीआं बच्चीआं हो, परमेश्वर ने तुहाडी जिंदगी च की काम कीता। यू आर बॉर्न हेयर टू मेक ए डिफरेंस इन द वर्ल्ड। वो चानण थोड़े ते है, जिवें तुसी कल पिक्चर पाई सी भैण ने कि चानण चमक रहा पर हेरा दा उहदे ते कोई काबू नहीं, वो चानण साडे लई घेरे ते बैठे लोकां लई परमेश्वर ने बनाया कि तुसी जग दीआं चानण हो, चमकण लई पैदा होए आ, परमेश्वर दे नां नूं चमकाउण लई, परमेश्वर दीआं गल्लां करन लई, परमेश्वर दी सेवा करन लई, तां तुहाडीआं फैमिलीआं वी देखण जिहड़ीआं हुण बचाईआं नहीं गईआं। आपां आप उहदे ते मेहनत करनी आ, उहनां ने आप नहीं बदलना, इह साडीआं दुआवां ही घट ने, इह साडी मेहनत ही घट आ, यह साड़ी डेडिकेशन घट है, साड़ा फेथ घट है। परमेश्वर तो अज मदद मंगे कि प्रभु असी सानू तो तकड़ाई दे, तू साडे नाल आ, पर अज असी विश्वास करदे आ। मैनू तो परमेश्वर ने आ पिछले किन्नियां दिनां चो परमेश्वर तोड़ रहा मैनू, क्योंकि मैं नहीं कुछ कर सकती। परमेश्वर कहता तू नहीं कर सकती, सिर्फ मैं कर सकती। तकदी इसदे वल है, उसदे वल, ओहदे वल, ओहदे वल, मेरे वल तक। जे अज साडे जिंदगी च कोई मुसीबत है, आपां कहने आपां यसू मसीह ते विश्वास करदे आ, अपने आपां किसे वल, आपां अपने आप नूं झाती मारीए कि ओह तुसीं फेथ रिलीज़ कर दिओ। एक फेथ होना ते फेथ नूं रिलीज़ करन दे विच फर्क, फेथ ने काम करना। मेरा फेथ है पर मैं किते ना किते रिलीज़ नहीं कर पाती, उत्थे कमी है, साड़ी मेहनत च कमी है। परमेश्वर कंप्लीट है, आमीन। ते परमेश्वर ने दिखाई कि जिहड़ी थोड़ी वर्थ है, जे तुसी सोचदे हो कि मैनू कोई काम ते नहीं बुलाउंदा, जां मेरी कोई फैमिली नहीं मैनू बुलाउंदी, जां मेरी फैमिली च मैनू कोई नहीं बुलाउंदा, पर जिहड़ी साड़ी वर्थ है, साड़ी वर्थ परमेश्वर दी अखां दे विच है। लोकां कोलों साड़ी वर्थ नहीं आउंदी वी साड़ी की वैल्यू, आपां सोचदे कि सानूं वैल्यू मिले, सानूं इत्थे वैल्यू मिले, परमेश्वर कहिंदा पर तू लोकां वल्लों वैल्यू नहीं लैणी, तू मेरे तो वैल्यू लैणी। साड़ी वर्थ कित्थे है, असीं लोकां नूं खुश करदे आ, परमेश्वर कहिंदा तू कर मैनूं खुश कर, तां तैनूं ऑनर मिलेगा। परमेश्वर कहिंदा तू मैनूं ऑनर करेंगी तां मैं तैनूं जग दे विच ऑनर दिवांगा। स्टॉप प्लीजिंग पीपल, स्टॉप लुकिंग टू लोकां वल नहीं देखना, सिर्फ अखां यसू मसीह ते लाइयां। हाँ असीं चाहे परमेश्वर नूं जाणदे, पर असीं साडियां वीकनेस ही होंदियां ने कि जिथे असीं कमजोर पैणा, क्योंकि इंसान आ, पर परमेश्वर दा वचन और संगति इन्नी है कि सानूं परमेश्वर दे विच फिर तकड़ा करदी है। आमीन, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। जे तुसीं अज सोचदे हो कि
कि ये माउंटेन बहुत ही बड़ा है, मैं इनू उपर तक नहीं जा सकता, या जेड़ा ये मेरा मेरा दुश्मन है बहुत ही मेरे को स्ट्रोंग है भी मैं इसनू बीट नहीं कर सकता। तो तुसी ये यकीन रखो कि थोड़े नाल रब है, थोनू कोई इंसान की लोड़ नहीं। दाऊद ने कहा कहिंदा सिर्फ परमेश्वर के सहारे, परमेश्वर के सहारे मैं सारी जंग हार सकता, सिर्फ परमेश्वर के सहारे। जे अज साडी जिंदगी दे विच कोई इहो जिहा माउंटेन्स ने, कोई प्रॉब्लम्स ने जिथे सानू लगदा असी कोप अप नहीं कर सकते, असी कुछ नहीं कर सकते, पर असी फिर भी ना किते असी परमेश्वर नू पुकारो। वो कहना सिर्फ मैं ही मददगार, मैं ही मददगार। पवित्र आत्मा कहना मैं तेरे नाल, पर तू मैनू नहीं पुकारती, मैं तेरे नाल खड़ा, तू मैनू नहीं बुलाउंदी। परमेश्वर अजिही कहना कि मदद उस तो मंगी, पर परमेश्वर अपने बच्चों बहुत प्यार करता, बहुत प्यार कर दे। कदे ना भूलो कि आप कली हाँ, हाँ सारी सिचुएशन यही जी होंगी, बींग ए वाइफ, बींग ए मदर, बींग ए डॉटर इन लॉ, साढ़े बहुत ही इधरों उधरों के सोशल प्रेशर्स भी आते हैं, पर परमेश्वर ना जो असं जुड़े होंगे तो सानू वो परमेश्वर बुद्ध देता है कि असी अपनी फैमिली के मैटर्स किदा सोल्व करना बचना मुताबिक। जे साडे कोले कोई फाइनेंस का इशू है तो परमेश्वर सानू उस दे विच विजडम दिंदा। जे अपनी तुसी स्टूडेंट हो, तुहाडे कोई स्टडी का इशू है, यू हैव टू प्रे टू गॉड एंड परमेश्वर तो मदद मंगनी है, जो सानू मददगार देता गया मददगार तो मदद मंगनी है। ही इज देयर टू हेल्प अस, बट वी डोंट आस्क हेल्प फ्रॉम द होली स्पिरिट, वी से बट वी डोंट। परमेश्वर ने जो मेरे, मैं तुहानू अपना एक्सपीरियंस दस रही हाँ कि परमेश्वर ने जो मेरे दिल च हलचल की है कि तेरी मेहनत घट गई, उठ प्रकाशवान हो कि प्रभु का तेज तेरे ते चमके, उठ प्रकाशवान हो कि प्रभु का तेज तेरे ते चमके। मैं ते जेड़ियां ये आपां देखिया कि जिन्ना भी गॉडली परमेश्वर दियां बच्चियां सीगियां, कि इन्हां विच आपां ये देख सकते हैं कि ये अपने आप नूं पाक रखदियां सी, प्यार दे नाल भरपूर सीगियां, यह लोगों नूं इनकरेज करदियां सी, लोगों के उत्ते एक कंपैशनेट सीगियां। हुण जिद्दां आपां नूं पास्टर जी ने मदर्स डे ते आपां नूं किन्ना वधिया मैसेज दिता सीगा अपने प्रोवर्ब्स 31 दी जिहड़ी औरत दे बारे, कि उह प्यार दे नाल भरी होई आ, दया दे नाल, कंपैशन दे नाल ते लोगों नूं हैल्प करदी आ, जनरस है। ते उह इक बाहर भी हुण इह ना सोचो कि मैं तां बिजनेस चा, मैं आ किस तरह करां, परमेश्वर ने तुहानूं फॉर परपस उत्थे लैके गए ने ताकि तुसी उहदा नाम दसो, तुसी अपने वर्क दे विच भी तुसी अग्गे वधो। आमीन। ते अज जे आपां थोड़े मन च किसे दा भी डर है, पहला तां इह सोचिए कि साडे अंदर जो पवित्र आत्मा, परमेश्वर ने कहा 2 थिमथी विच, फॉर गॉड हैज़ नॉट गिवन यू द स्पिरिट ऑफ फीयर बट ऑफ पावर एंड ऑफ लव एंड ऑफ ए साउंड माइंड। जिहड़ा अंदर पाक रूह है वह प्यार दा आत्मा, वह शक्ति दा आत्मा है, ते वह डिसिपलिन दा आत्मा है, ते इस सारे साड्या विच भी है। मैन ते परमेश्वर सानू एक एक नू यही बोलना चाहुंदा कि जेड़ी जेड़ी कॉलिंग साडे ते है, असी वफादारी नाल एक वफादार सर्वेंट बन के परमेश्वर दे उहदे विच असी आईए अगे। क्योंकि साढ़े जिंदगी विच यह काम उहदे बड़े बड़े पहाड़ हिलणगे जो असी हिलांगे। परमेश्वर सानू सारे नू मदद करे कि परमेश्वर की हजूरी विच असी होर बढ़ सकीए। आमीन। थैंक यू। आमीन।
मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम। Hallelujah.